थंडा काश कफ एलर्जी छिंक होगा भली समस्या आजिकल घरे घरे देखा मिलूँ। बंधुगण अनेक लोक निजर थंडा शरीर कारण अनेक जिनिसर सेवन करें जो आमको अनेक प्रकार फायदा मिलता है। जदि आपण से जिनिसर ठीक भाव में सेवन कर विधि जाने तेबे आपण से समस्त जिनिसर फायदा उठाई पारे बा सेवन करें। बात पित्त एवं कफ प्रवृत्तिर लोक यह बहुत अधिक लाभदायक अटे। आज मुझे आपको एक चमत्कारी उपाय कहबी जार प्रयोग करी आपण यार सेवन करें जहाँ आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करने बहुत अधिक लाभदायक अटे। तेबे चलतु जानिबा आजिर एही रेमेडी को आपण केमिति बनेबे एवं यार सेवन किपरि करिवे। किंतु ता पूर्व मु आपण मन कहि रखबी जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखता नोटिफिकेशन बेल पर निहाते क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबी ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम बहु किछि शिखणे जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। एथिपाई आपण को गोटिए डालिंबर आवश्यकता पड़िबो। डालिंबर उपकारिता विषय प्रायतः समस्त को जना थिबो। यह समस्त को पाए लाभदायक अटे। किंतु जो मानक शरीर थंडा प्रवृत्तिर होता है से माने यह को खाई पारंती नहीं। जो मानक आस्थमा भली समस्या अछि बा कफ अधिक हेउछि सबु बेले थंडा काश एवं एलर्जी भली समस्या रहुछि से माने जदि डालिंबर एमिति नॉर्मल सेवन करंती तेबे से मानकर समस्या बढ़ी जाए। अर्थात कफ प्रवृत्तिर लोक माने यहाको एमिति नॉर्मल सेवन करि परिबे नाही। तेबे चलंतु जानिबा से माने यार फायदा केमिति उठेबे। यह बहु पुरातन घरोई उपचार अटे जहाँ बहुत अधिक लाभदायक अटे। जदि आपको बारंबार थंडा काश एवं कफ भली समस्या होउछि ता बहुत अधिक मात्रा रे कम हो जिवो। आपण प्रथमे गोटे डालिम को नहीं गैस चूल्हा उपरे रखि दियंतु। गैस रो फ्लेम बेसी हाई करिवार आवश्यकता नाही। आपण ताको मीडियम रखंतु। एबे आपण याको 4 रु 5 मिनिट पर्यंत भल भाव सेकंतु। एहिठारे मु आपनको गोटे छोट टिप देबी। डालिंबर चोपा को केबे फिंगंतु नाही। छोट खंड डालिंब चोपा को चोबाई ताहार रस जदि आपण ढोकिबे तेबे आपनको काश भली समस्या बहुत अधिक आराम मिलिबो। एहार चोपा को खरारे सुखई एहार पाउडर बनै रखंतु। जदि आपनको अत्यधिक खरा कारण लू बा डायरिया भली समस्या होई जाए तेबे आपण आधा चामच डालिंब चोपा गुंड को आधा ग्लास पानी रे मिसई पियंतु। देखिबे आपनको तुरंत आराम मिलिबो। देखंतु एबे हमर डालिंब भलो भाबरे सेके होई गला। एबे आपण यह को अल्प थंडा हेबा पई छाड़ी दियंतु। संपूर्ण थंडा करिवे नाही। आपण को यह हल्का गरम थिला बेले ही सेवन करिबा को हेबो। देखंतु डालिंब हमर अल्प थंडा होई सारिछि। एबे आपण यार चोपा काढी यार मंजी को अलगा करि नियंतु। जो माने को सबु बेले काश लागि रहउछि बा थंडा लागि रहउछि तेबे आपण डालिंबर सेवन एही उपाय रे करंतु। देखिबा आपण को बहुत आराम मिलिबो। जदि आपण डालिंब को एही उपाय रे सेवन करिवे तेबे एहा आपण को छाती रे कफ मध्ये जमा हेबा को दिए नाही। एही उपाय केवल कफ प्रवृत्तिर लोक मानक पाई एवं अन्य माने डालिंबर नॉर्मल सेवन करि परिबे। देखंतु मु डालिंबर समस्त मंजी काढी नेली। यह अल्प गरम अछि। सही समय रे आपण एथिरे आउ एक सामग्री मिसांतु। देखंतु मु 2 रु 3टी गोलमरीच को गुंड कर देइछि। एबे आपण एथिरे 2 चिमुटा गोलमरीच गुंड मिसांतु। जदि आपनको थंडा काश एवं कफ सर्वदा लागि रहउछि तेबे आपण एहाको एही उपाय रे 1 सप्ताह पर्यंत सेवन करी देखंतु। देखिबे आपणकर एही समस्त समस्या अनेक परिमाण रे कम होई जिवो। साथी रे जदि आपणक छाती रे कफ जमा होई रहिछि तेबे ताहा मध्य बाहरी जाय। एहा अल्प उषुम थिला बेले ही आपण एहार सेवन करंतु। ध्यान रखंतु जदि आपण एहाको संपूर्ण थंडा करी खाइबे तेबे आपनको एथरु कोनोसी भी फायदा मिलिबो नाही। जेउ मानको थंडा काश बा कफ भली समस्या होउछि से माने एहाको खाली पेट रे सेवन करंतु नाही। सकाळु जळखिया परे बा दोपहर खाद्य खाइबा परे आपण एहार सेवन करि परिबे। किंतु खाइबार 2 घंटा अंतराल रे आपण एहार सेवन करंतु। ध्यान रखिबे संध्या समय रे आपण एहार सेवन करिवे नाही। 1 सप्ताह यार सेवन करी देखंतु आपनकर एही समस्त समस्या दूर होई जिवो। आशा करूछि आजिर एही सुंदर वीडियोटी आपनको निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिर एही वीडियोटी आपनको टिके भल लागते तबे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा हबो को नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।